आदाब, ये वही जगह है जहाँ पर आप इंटरनेशनल चैनलों पर इस जगह को आप देखे होंगे, जिसके टूटने की वजह से इधर दिखाई, जिसके ये कोसी बांध है, ये कोसी नदी है, उस पार ये कोसी बांध है। इसको टूटने की वजह से ये जो सारा इलाका आप देख रहे हैं, ये गांव हुआ करता था। आप अगर 15 दिन पहले आते तो नज़ारा गांव की शक्ल था, और अभी जो आप देख रहे हैं ये इलाका पूरा उजड़ा हुआ नज़र आ रहा है। और इस बांध के टूटने से काफ़ी इलाका यहाँ पर जो है नुकसान का सामना करना पड़ा, जैसे झगड़ुआ हो गया, जमालपुर हो गया, खैसा हो गया, और उसके अलावा भी कितने इलाका है, सब टूट करके दह करके नष्ट व नाबुस्त हो गया।